fucking drunk. Hey guys, what's up everybody? Welcome to another vlog. So guys, आज मैं जाने वाला हूँ विले पार्ले। तो कुछ लोग बोलेंगे भाई विले पार्ले क्या करने जा रहे हैं? भाई मैं विले पार्ले मोबाइल की सर्विस सेंटर में जा रहा हूँ MI के, क्योंकि भाई मेरा मोबाइल आज पानी में गिर गया, सो बंद हो गया है। तो आज वहाँ के डॉक्टर लोग को दिखाऊंगा क्यों बंद हुआ है, कैसे बंद हुआ है, तो चालू करके देंगे भाई। क्योंकि आज MI सर्विस सेंटर में वहाँ के लोग वीडियो लेना अलाउ नहीं करते, तो मैं आज पूरी कोशिश करूँगा कि वीडियो ले सकूँ और आप लोगों को दिखा सकूँ। और कुछ लोगों को भाई पता नहीं होता है कि MI सर्विस सेंटर है किधर, जो MI ब्रांड यूज़ कर रहा है उनको पता नहीं होता है। तो भाई आज मैं वहाँ का चलूँगा, एड्रेस डिस्क्रिप्शन की लिंक में दे दूँगा और वीडियो के एंड में दे दूँगा। सो मेरा चैनल लाइक करे, सब्सक्राइब करे और शेयर करे। तो चलते हैं और देखते हैं। सो गाइस, अभी मैं MI के सर्विस सेंटर पहुंच गया हूँ। अभी अंदर चलते हैं, क्या क्या प्रोडक्ट है देखने को मिलेगा। सो वही अभी मैं मॉल के अंदर हूँ। फाइनली भी मैं मॉल में आ गया। Close till I get up, time is barely on our side. ओके सो गाइस, मेरे से जितना हुआ मैंने एक्सप्लोर किया। सर्विस सेंटर की वीडियो अंदर की नहीं ले पाए क्योंकि वहाँ के वर्कर्स लोग अलाउ नहीं करे, भीड़ बहुत थी, तो मुझे जमा नहीं वीडियो लेना। सो अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी, कोई अच्छी आएगी, और आप लोग भी मुझे DM करो किसकी वीडियो बनाना है। तो बस इतना ही गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग and stay classy baby. We'll go through the wastelands, through the highways. Oh, nice.